मैनू बथेरे लोग गाला कट गए। मैं कहना सतगुर मिलू मेरे चाह पहुंच लड़न की मैथों कट्टी नहीं जाती जेल बठिंडा। मैं मरला भी पैली ना हो ना मरला भी मैं ना डोलूंगा। मैं किसी अमेरिका कनेडा की लड़ नहीं जान की ना मैं तांग रखी है कद किसी गल की ना ऐ क्या मैं भी मर गया। पैसे है तो दारू पी भी लें जो होंगे नहीं तो चुप भी कर जाएगा। ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 60 ਗੀਤ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਲਿਖਦੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ 40 ਬੋਲੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਹੁਣ 60 ਦੀ ਸਪੀਡ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹੁਣ ਲਿਖਦੇ ਨੇ 60 ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੈਂ 365 ਦਿਨ ਲਿਖਾਈ ਚੱਲੀ ਜਿਹੜੇ 60 ਅੱਜ ਲਿਖੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਲਾ ਪਿਛਲੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਮੈਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ। ਰਹਿ ਗਿਆ ਨੀ ਮਾਹੇ ਪੱਲੇ ਡਾਲਰ ਪੌਂਡਾਂ ਦਾ ਮਾਰੀ ਜਿੰਨਾ ਜੱਗ ਸੀ ਵਿਖਾਇਆ बत नी रहे नयानी जे मिट्टी ना हुंदी हे जग रचिया नहीं सी जाना। इन्नी चंगी कला होने के बावजूद तुहानू तुहाडे घरदिआं ने साथ नहीं दिता समाज ने ते बाद च देना सीगा सो इस बारे की साडे दर्शकों नाल सांझा करना चाहोगे। देखो जी मेरा परिवार अनपढ़ है बिल्कुल ते मैनू हालातां ने घेर लिया सीगा जेल खानिआं ने 7 साल जेल रहेगा 7 साल मैं डॉक्टर ने घेर रखा मंजे 14 साल ये हो गए जमीन कतल झूठा कतल पवाता से मेरे लोगों ने पिंड के लोगों ने तो रिश्तेदार ने सके मामे गवाई मामे ने गवाई मेरे ते 302 दे मुकदमे च। अच्छा तुहानू जिहड़ा तुहाडे अंदर गुस्सा या नाराजगी है वो इस चीज़ नू लैके कि तुहाडी कला नू किसी ने समझिया नहीं सही समय दे उत्ते। कला तां की समझणगे इह मेरा मेरी जिहड़ी जमीन जायदाद आ वो भी खो के बह गए उह जो भी रिश्तेदार कहिंदे दिओ इहनां नू कुछ कला बारे तां जाणदे की आ इह। 24 साल बाद मारका शुरू होया इह 24 साल हो गए 1998 तों लिखदा मैं हुण तक दा सफर आ जिहड़ा हुण जाके कुछ पैर पए आ मंजिलां नू हत्थ पए आ। क्यों सोचां सोचे हाणियां क्यों होया बैठा दिलगीर वे मैं जा ताकी खोल के मैं सफर देऊंगी चीर वे मेरे पेके बिच इंग्लैंड दे मेरे सौरे हिंदुस्तान बे मैं रानी टाटा शहर दी मैंने जाने कुल जहान। जेड़े मैनू पागल कहिंदे है वो आखणगे मैट्रिकुलेशन की हुंदा है महा जरदा कढ ला बीड़ी ला ला दारू दा बोर डाट खोल ला ये है मैट्रिकुलेशन महा ਜਿੱਦੇ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਮਰਿਆ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਕੰਮ ਚੱਲਣਾ ਉਹਦਾ ਬੱਤ ਬਣਾਈ ਜਾਣ ਅਤੇ ਮੈਂ ਦਾਰੂ ਪੀਤੀ ਮੈਂ 2 ਰੁਪਏ ਗਲਾਏ ਹੋਏ ਸੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾ ਮੱਲੋ ਮਾਲੀ ਚੜ ਗਿਆ ਦਿਮਾਗ 'ਚ। ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਛੱਡਣੀ ਤੂੰ ਲੋਕ ਕਿਉਂ ਬਣਾਉਣ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕ ਕਿਉਂ ਬਣਾਉਣ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਤਕਦੀਰਾਂ ਦੋਸ਼ੀ ਜਾਂ ਤੂੰ ਦੋਸ਼ੀ ਕਿਉਂ ਖੋਨਾ ਗੱਭਰੂ ਪੁੱਤਾਂ ਨੂੰ। ਜੋ ਇੱਕ ਕਾਮਯਾਬੀ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗੀਤਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਡਸਟਰੀ ਜਾਂ ਸਮਾਜ ਨੇ ਜਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੇ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਹਾਸਲ ਕਰ ਪਾਓ ਮੁਕਾਮ। ਗੱਲਾਂ ਐਂ ਨਾ ਪਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਾਥ ਤਾਂ ਦਿੰਦਾ ਨੀਗਾ ਪੈਸਾ ਵੀ ਹੈ ਨੀਗਾ ਬਟ ਟਾਈਮ ਜੱਟ ਪਾਈ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਲਿਖਦਾ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਆ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕਲਾਕਾਰ ਤਾਂ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੈਂ ਗੀਤਕਾਰ ਮੰਨਦਾ ਵੀ ਗੀਤਕਾਰੀ ਦਾ ਮਾਰਕਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਲਾਇਆ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹਮਦਰਦ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸ਼ੇਖਰ ਰਾਏ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕਲਾਕਾਰ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰਵਾਉਣ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਤਾਂ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਸੋ ਇਹ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੀ ਗੀਤਕਾਰ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਜਰਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਈਆਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਵਿਲੱਖਣ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਕਲਾਕਾਰ ਦੀ ਹੋਂਦ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਵਧੇ ਸੋ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਜੀ ਚਮਕੌਰ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਮੇਰੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੱਤਾ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹਮਦਰਦ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਅੱਜ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਜਿਹੜੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਰੂਬਰੂ ਪਹੁੰਚੇ ਸੀਗੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਦਿੱਤਾ ਚੰਗੇ ਵਿਊਜ਼ ਵੀ ਆਏ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਜਿਹਨਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕੀਤੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ।
सुखजीत संधु रुड़का कलां कैलीफोर्निया दे विच जिन्हां दी 1000 एकड़ बदामां दी फार्म है उस इंसान ने मैनू पहली पेमेंट 20,000 भेजी। हालांकि मैनू इंटरव्यू का कोई पता नहीं सीगा वी पहले घंटे 60,000 रुपये बच गया सी। मैनू कहिंदा किन्ने पैसे देवां, मैं नहीं महाराज पैसे मैं क्या करने हैं, मैं तो डर गया नंबर देख के। मैं मैंने पुलिस क्योंकि मैं पुलिस का उलझाया बहुत ज़्यादा ही भी पुलिस का फोन आ गया 6:09 से सुबह जी भी इस वेले फोन कि आ गया, मेरे तो कमनी छिड़ गई। तो कहना मैं अमेरिका तो बोलता, मैं अमेरिका मेरा कौन है, साढ़ा तो कोई है नहीं। कहना तेरी इंटरव्यू बहुत चढ़ गई है, तेन किन्ने पैसे देव, मैं पैसा कोई लेना नहीं है। कहना नहीं साढ़ा तो मां नहीं है। मैं तुहाड़ी मर्जी है, मैं कोई पैसा नहीं लेना है। उन्हें 20,000 रुपया पाया इंडिया का। मैं सोचा भी कुदरत हैगी है भी परमात्मा टीके ला ला के परो परो के वेखदा भी झलदा दाब के नहीं है ना। उस तो बाद उन्हें 20,000 रुपया देता मैनू, 20,000 रुपया पा के भी कहिंदा मैं तैनू मोटरसाइकिल नवा लेके देव। मैं नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं, मैं जी इदा ना करो, मेरी बहुत गरीबी देखी है, मैनू इन्ना ना तुसीं पैसे चले जाओ। क्यों पैसा गलत बुलाउंदा है, मैं गलत बोलना नहीं चाहता किसी को। मैनू बथेरे लोग गालां कढ गए है, मैं कहना सतगुर मिलू मेरे च तो पहुँच नहीं लड़न की, मैं इतों कट्टी नहीं जाती जेल बठिंडा। उस तो बाद फिर एक सज्जन ट्रांसपोर्ट है जी दी ब्रैपटन दे विच पिंड मैता चौक, उहदा नाम दलजीत कनेडा, उहदा नाम ही पाया गीतां च। उहने पहली पेमेंट भेजी 5,000 रुपया। उस तो बाद मैं 4 महीने सही रहा, फिर मैं बीमार हो गया 1.5 साल। उहने पैसे मैनू पाउंदा रहा 5,000 करके, 25,000 30,000 पाया उहने, ते सही नहीं हो सकिया। मैं एक टेस्ट मेरा 13 बारी होया। अच्छा 1.5 साल बाद की दिक्कत हो गई थानू? डॉक्टर तो गल पैन लग गए, डॉक्टर कहते तेन कोई नुकश ही नहीं, असं तेन दवाई कह दे के। मैं तंग इन्ना भी जिन्ना में भी ट्रैड थले पेट थले ट्रैड आया वै इन्नी दाब रहा करे, नौ सुक के पैरों की तना रहा करे पेट में, इन्ना अक्सर कुछ भी नहीं आता है। फिर मैं किसी मौलवी को गया, वो बंदे ने सही करता। वैसे मैं मनता नहीं इन्ह गलों, मौलवी मनता मैं, मौलवी ने सही किया मैनू, कोई पैसा नहीं लिया। वो कहता असं पैसा लेने नहीं, 400 एकड़ पै गया मेरे को, मैंने असी पैसा क्या करना है। कोई 150 रुपये देना दे जे, कोई दे जे, असं मांग के पैसा कोई लेना नहीं है, इदा की गल है। तो उस तो बाद सही हो गया जो जी। फिर हमदर्द मीडिया ने मेरी इंटरव्यू कर दिता, इंटरव्यू चढ़ गया बहुत ज़्यादा ही, मिलियन तो पार अंकड़ा कर गया सीगा हफ्ते 10 दिन च ही। फिर रिस्पोंस मिलता रहा, हूँ भी मैनू दलजीत कनेडा तो मैंने पैसे दिता ही रहा, 7-8 हज़ार तो पैसे मोड़े आते, मैं लेने नहीं है। क्यों ऐ भी होंगे भी आप बगाने बंदे तो फटते चंगे नहीं ना लगते, अपना कोई रिश्ता भी है नहीं जी, आप कदे मिले भी नहीं है उन्होंने। फिर आ हूँ अपना रुड़का कला वाले सुखजीत संधु ने 50,000 मैं मंगया से तो पैसे, मैं तंग है मैं 2,000 रुपये दे दे। वो कहना 50,000 पाता मैं, मैं 50,000 यार मैनू, कहना हाँ तैनू। सो इन्ना जिहड़ा प्यार है मुहब्बत है वो तुहाडी गीतकारी नू मिल रही है, तुहाडे लिखे हुए गीतां नू पसंद किया जाता है, तुहाडे बारे ये भी सुनिया कि एक दिन दे विच 60 गीत लिख दिंदे हो? लिख दिंदा नहीं, लिख पहला तो 40 बोले से, उदों मैं हुण 60 की स्पीड भी हैगी है, हुण लिख दिंदा 60 मैं, पर मैं 365 दिन लिखाई चलनी। जिहड़े 60 अज लिखे होणगे उहनां नाल कल वाला पिछले शब्दां नाल मैच नहीं करनगे, नवें होणगे। पर कई बार मैं बिल्कुल ही हट जाता, लिखनों हट जाता, दिमाग मेरे दिमाग से बोझ पै जाता। अच्छा हूँ मैं बस चढ़ के आया भुचो तो चंडीगढ़, तो मैं कमनी छिड़ जाती है जो 90 पार करता, मैं तो घबराहट आती है मैनू। मैं उसे भी गीत लिखता PRTC की लिखता, फिर आज सुनाओ सानू। वो फिर बोलिया नहीं जाना इदा, वैसे बोल दूंगा मैं, बोल दूंगा वो बाद च बोल देगा दो शब्द। मैं यार यदि तो मजबूरी है टाइम सिर लाने ग्डी, तो मैनू ए लगे भी इतें भी उतर जा, इतें भी उतर जा, मैं उतर भी नहीं सकता देनी भी इंटरव्यू जाके चंडीगढ़। बस ठीक है, तुम पुछो की पुछते हो अगली गल मैनू। मैं कलाकार कोई गीत दे नाल, देखो मैं कलाकार तो मानता ही नहीं है अपने आप को, मैं गीतकार मानता भी गीतकारी का मारका मेरे से सतगुर ने लाया है भी, मैं कहूँ ना भी है मैं गीतकार यार। और मारका बड़ा औखा लुआया, इस बारे भी गल करांगे भी वो सफर किवें दा रहा, पर कोई गीत हो जाए पहला तुहाडा। 24 साल बाद मारका शुरू होया, ये 24 साल हो गए, 1998 तो लिखता मैं, हूँ तक का सफर है जोड़ा, हूँ जाके कुछ पैर पे है मंजिलों हथ पे है। सुनो फिर करी शुरू। हाँ जी, थोड़ा जहा पिछे माड़ा जहा बस। क्यों सोचा सोचे हाणिया,
क्यों होया बैठा दिलगीर वे, बह जा ताकी खोल के मैं सफर देऊंगी चीर वे। मेरे पेके बिच इंग्लैंड दे, मेरे सौरे हिंदुस्तान, बे मैं राणी टाटा शहर दी, मैंने जाने कुल जहान। बे मैं राणी टाटा नगर दी, मैंने जाने कुल जहान। दारू पी के ला चलाई मैनू, पहली ते आखरी ही गल दिलजीत कनेडा वाले आखा तैनू। मेरा करके ही मैते वाले वे तेरी बिच कनेडा शान, बिच कनेडा शान, बिच कनेडा शान। मेरे पेके बिच इंग्लैंड दे, मेरे सौरे हिंदुस्तान, बे मैं राणी टाटा शहर दी, बे मैं राणी टाटा शहर दी, मैनू जाने कुल जहान। बे मैं राणी टाटा नगर दी। क्या बात। अच्छा तुसी कहते तुहाडी कलम जिहड़ी है पंजाबी सभ्याचार नूं लिखदी है, बाकियां दी कलमां ते इधर उधर हो भी जांदियां ने, पर चमकौर सिद्धू दी कलम जिहड़ी आ उह हिलदी नहीं। फिर आपां 35 चों बणी आ ना पंजाबी, 35 अज दी जनरेशन तां इह नहीं पता वी 35 दे अखर हुंदे किन्ने आ। जिहड़े मैनूं पागल कहिंदे आ उह आखणगे मैट्रिकुलेशन की हुंदा, महा जरदा कढ ला बीड़ी ला ला, दारू दा बोतल डाट खोल ला, इह आ मैट्रिकुलेशन। महा मैनू की पता महा। बे मैं 35 अखरां चों बणियां, पंजाबी विरसे दी सच्ची मां बे बोली, हो के तू गुलाम गोरियां, मैनू का तू बे पंजाबी आ, जाने बेरोली। बे मैं 35 अखरां चों बणियां, पंजाबी विरसे दी मां बे बोली, पहला रब दूजी मां बोली, तीजी चमकौर सिद्धू आह तेरी मां वे, चौथे पैदा होए मिट्टी बाले रंग वे, जेड़े पैदा होए मिट्टी, जेड़े पैदा होए मिट्टी आने बेतोली। बे मैं 35 अखरां चों बणियां, पंजाबी विरसे दी मां बे बोली, क्या बात, हो के तू गुलाम गोरियां, का तू जाने बेरोली। क्या बात है, बहुत वधिया। अच्छा जो असी एक गीतकार की जिंदगी की गल करते हैं तो तुसी बड़े उतार चढ़ा देखे, इन्नी चंगी कला होने के बावजूद तुहानू तुहाडे घरदिआं ने साथ नहीं दिता, समाज ने तो बाद च देना सीगा, सो इस बारे की साडे दर्शकों नाल सांझा करना चाहोगे? देखो जी मेरा परिवार अनपढ़ है बिल्कुल, तो मैनू हालातों ने घेर लिया सीगा, जेल खाने ने 7 साल जेल रहेगा, 7 साल मैनू डॉक्टर ने घेर रखा मंजे, 14 साल ये हो गए। तो जमीन जेल क्यों जाना पे? कतल हो झूठा कतल पवाता सी मेरे ते, लोगों ने पिंड दे लोगों ने ते रिश्तेदारां ने, सके मामे गवाईयां, मामे ने गवाईयां मेरे ते 302 दे मुकदमे च। अच्छा लोग की कहिंदे ना मामे भाण जिहड़ा रिश्ता, मैं नहीं मनदा, मैं रिश्तेदार ही नहीं मनदा, रिश्तेदार तां पैसे वाले हुंदे, गरीबां दे कौन रिश्तेदार है, रिश्तेदार तां ओए सरेआम कहिंदे आ वी चढ़ना जावे, सरीके वाले की रिश्तेदार की पिंड वाले की, 2-3 इंटरव्यू करियां पईआं वधिया वधिया चैनलां दीआं, पैसे भी दित्ते हुण मैं चढ़ाईआं नहीं, उन्होंने फोन ही नहीं चकदे, पैसे लगे 4-4 हज़ार रुपया, मैं तुसीं कोठी पा लो बई 4 हज़ार ना, मेरा तो मुकदमा 32 लाख खा गया, मैं तो उम्मीद फिर भी उवें ही है, एड्डी गल नहीं हैगी, मैं डोलन वाला तो है ही नहीं, मैं पैसा क्या चीज़ है, तंदुरुस्ती तो 2 वक्त की रोटी मिलती है ना, वो वर्ग इंसान नहीं, मैं मरला भी पैली ना हो ना मरला भी मैं ना डोलूँगा, मैं किसी अमेरिका कनेडा की लोड़ नहीं जान की, ना मैं तांग रखी है कदे किसी गल की, ना ऐ कहा मैं भी मर गया, पैसे हैगे तो दारू पी भी लेने, जे होंगे नहीं तो चुप भी कर जाइए, लोग एवं कहें टीचर करते फिरते हैं, कोई गल नहीं, मैं एक दिन साडा जिंदगी का आऊगा संघर्ष, एक दिन जितांगे, सच ते चुप की जित जी बहुत वड्डी होंगी है, मैं मेरे को 3 पेन है, तुम तो चीज़ ही कुछ नहीं मेरे को मूहरे। और खास कारण की है 3 पेन रखने का? 3 पेन मतलब भी
मैं लिखारी कहूँ अपने आप में, शान है मेरी यार, शान है मेरी। मैंने पता नहीं कितने एक पेन खड़ जे जां दूजा भी खड़ जे ते कुछ निकल तीजे नाल लिखना। हाँ जिवें नहीं हुंदा गा भी जिवें लोग तो तीन तीन एसी लवा लैंदे, तीन तीन चार चार पखे कूलर ले आउंदे भी खड़ना जाए, तो पेन किन्ने का एक 35 रुपये का 2-10 रुपये दे। वो लोग कहें पेन नहीं है तुम टंग लो, मैं पेन नहीं है तो टंग लो, फिर क्या लैना मैं। मेरा पेन दी मार कनेडा अमेरिका तक 11,649 किलोमीटर है, दिल्ली तो कनेडा तो कैलीफोर्निया 12,000 तो उपर है। ये पेन खिंचते हैं जेबा चो रुपये, तो मेरे पिंड के लोग मैं कहते तैनू कौन जानता, मैं महा मेरा सतगुर जानता, मेरा तो सतगुर ही है, बाकी कोई नहीं, कोई रिश्तेदार मैं मनते नहीं, रिश्तेदार मैं कहीं जाते नहीं, ना मैं किसी कट्ठ वर्ष भीड़ जाते नहीं है। गुस्सा बहुत है महा मैनू, पर मैं बोलता नहीं, थोड़ा जो बोलते कि सुनता नहीं, सुनता है। अच्छा तो अनु जेड़ा तो अंदर गुस्सा या नाराजगी है वो इस चीज़ नू लेके के तो अड़ी कला नू किसी ने समझिया नहीं सही समय दे उत्ते। कला तो की समझणगे, ये मेरा ही मेरी जी जमीन जायदाद वो भी खो के बह गए, वो भी रिश्तेदार कहते दे इन्हें कुछ, कला बारे तो जानते की है उल्लू दे पट्ठे, इन्हों की पता कलम की होंगी है। मैनू पता है भी कलम की मार की है, जो कैदी पता भी कलम की मार की है, जो रुतबा दिता जिन्होंने जिम्मे अफसर बने उन्होंने पता भी कलम की मार की, इन्हों की पता यार आ बैकवर्ड साइड के लोग ने आ, मैं अतला कला मैं है वह गुजिया अंगलों लाते हैं भी दौ ना कुछ, मैं जी जुत्ती तुम पाने ना जे 1,00,000 रुपया भी दौ नाल भी आ जुत्ती पा के बस चढ़ जा, मैं 1,00,000 रुपये ठेडा मार दूँ जुत्ती तो पानी की थोड़े वाली ना, मेरा कोई स्टैंडर्ड ही होर है। अच्छा तुम लिखना कदों शुरू किया सीगा, कदों तू कलम चली? 1998 तो उदों मेरे सुनाना चाहोगे? उदों मेरे को डेयरी फार्म होंदा सीगा, उदों लिखे सी मैं, उदों दा कुछ लिखिया होया सुना रहे हो? हाँ उदों दा ही सुनाया आ, जिहड़ा पिछले 20 साल पता की आ, जिहड़े 4 रजिस्टर आ, मैनूं 3 दिन ते 3 रातां लग गईआं इंटरव्यू तैयार करदे नूं, भी चल टाइम थोड़ा तुसीं 1/2 घंटा कहा, 10 मिनट तां लंघ गए ना, कोई गल नहीं टाइम ला रहे तुहाडे नाल, कोई गल नहीं भी मैं कहना भी कीमती जे शब्द बोलूंगा तू कह 1/2 घंटा भी मतलब जे वो चीज़ ना रहे जे बोलूँ गल्लां घट है ना, गल्लां घट भी मैनू मेन मेन जे शब्द बोल लैन दे। रह गया नी माहे पल्ले, रह गया नी माहे पल्ले, डालर पौंडा दा मोरी, जिन्ना जग सी बखाया बत नी रहे नयो नी, जिन्ना जग सी बखाया बत नी रहे नयो नी, रह गया नी माए पल्ले डालर पौंडा दा मोनी, जिन्ना जग सी बखाया बत नी रहे नयो नी। भी चल ठीक है, मैं ना तो लैंना नहीं चाहता सी, क्योंकि आप किसी बात विवाद वड़ना नहीं चाहते, ना आप किसी ना रौला कोई अपना जिदे मूसे वाला मरे बहुत माड़ा काम हो चला वह बत्त बनाई जा। तो मैं दारू पीती, मैं 2 पिग लाए हुए सी, तो मेरे ना मलो मल चढ़ गया दिमाग च बुत बुत्तों गीत, चल मह बना दें है ना, तो आप देखी नहीं आती उन्होंने दर्द नहीं देखा जाता, आप रब न ताना मारे मैं क्यों खोना गभरू पुत, कहना मेरा कोई कसूर नहीं, जिन्हें जेडे घटते इन्होंने पुछ ला आ घड़ी जाते जो पुछ भी की लिखते ये, मैं पुछ लें हो दुनिया छड़ने तो बाद, हो दुनिया छड़ने तो बाद लोकी क्यों बनाउण बुतां लोकी क्यों बनाउण बुतां की तकदीरां दोषी जां तूं दोषी क्यों खोना गबरू पुतानू क्यों खोना गबरू पुतानू दुनिया छड़ने तो बाद लोकी क्यों बनाउणे बुतानू हाए बुतानू। परमात्मा कहता भी मैं नहीं खोता मेरा कोई कसूर नहीं, वर्मा विष्णु घटद यही लिख दिया वापसी किसी की किमें
मेरा क्या कसूर है? जग वाले कहिंदे माड़ा हो गया रब माड़े, रब ने करता चंगा असी करता, कहिंदे भी है। हो बारी मां विष्णु बनाउणे बरंटा नू, मैं ना दोषी चमक और सिद्धुआ, होनी ते मौती ही खेडने से टंटा नू, हाय से टंटा नू, ए ता निजी में है सिद्धू कुदरत दा, दिन तो रात ते बदली ना रुतानू, हाय बदली ना रुतानू, हाय बदली ना रुतानू, दुनिया छड़नी तू बाद लोकी क्यों बनाउणे बुतानू, हाय बुतानू, हाय बुतानू। क्या बात है जी, बहुत वधिया तुसी गीत जिहड़ा गाया सिद्धू बाई दे लई। और ये गल सच है कि ये दुख जिहड़ा हैगा ना, उन्हां दे मां प्यो दा अजिहा दुख है जिहनूं वंडाया नहीं जा सकदा, भावें सानूं सभ नूं दुख है। तो उस दे नाल नाल असीं अगर नौजवानों की गल करिए, पंजाब दे विच हालात इदां दे भी बने हुए ने कि इत्थे बेरोज़गारी बहुत है, इत्थों बाहरों आके लोग रुज़गार करी जांदे ने पर इत्थों वाले लोगों के कोल रुज़गार नहीं है, फिर कनेडा अमरीका वल नूं भजदे ने, उहदे वो भी एक बहुत वड्डा दुख है, इत्थे मावां कल्लियां रह जांदियां ने। लिखा बहुत ज्यादा कुछ लिखा है। देखो जी, रजिंद्रा कॉलेज बठिंडा रजिंद्रा कॉलेज तो लैके बीबी वाले चौक तक 400 रेहड़ी है, जिद पंजाबी 50 सरदार ने 350 बिहारी है, इत तक पंजाब हो गया। बिहारियों ने सामभ लिया पंजाब, तो कुछ बाहर टप गए, कुछ मोड़ा से बैठे है, तांस खेडी जाते, ये काम भी नहीं करते, आप नशे चला के काम भी नहीं करते। जे मैं किसी को कहना भी है, असं 12 पसंद के पटन करने जाने भी आ जा करो 10 मिनट, आह तैनू बड़ा पता है। महा यार नहीं, ये गल तो नहीं हैगी भी बड़ा पता, जख्मी हालत च कीड़े पे है किड्डी की गल है, फिर असी भी बंदे ही हैं, कोलों पैसे भी ला के आने चार नाले, असी बिल्कुल ता नहीं पाते भी लोग आए ना कहन फेमस होने के मारे, बिल्कुल पाते पाते नहीं। असं बठिंडे तो मुंडे जुड़े हुए, मेरे ना कई जुड़े हुए पौनी है यार, इतने वेले कंधा ना बैठे, असं तो कोई ताशा को नहीं खड़ता, जहाँ डेर रूमी साहब भुचो कला लंगर च ड्यूटी करता, मैं पैसे नहीं हूँ मुस्से बन मोना, 2 घंटे लग जाने 4 लग जाने जिदे टाइम होंगे, जो टाइम नहीं वो गल बखरी है। ये ताश खेडते हैं जो साढ़े वर्ग कहते हो जाता पागल, आही गल इन्होंने को कख नहीं। गल्लां दी गल वखरी सारा जबर पईआं दा, टूरी पे पुत कनेडा ते पिंड वस गया पईआं दा, हो पिंड वस गया पईआं दा, बुढ़े कोटिया ये दिन भी देखने पैने सी, 60 लख वाली कोठी दे विच पईए रहने सी, पईए रहने सी, हो गुरनाम तकरा ये दिन भी देखने पैने सी, 60 लख वाली कोठी दे विच पईए रहने सी। टबरी लई तू कुफुर तोल दै, भुखा नंगा रह के, हो पुत्र तेरा गल सांझी नहीं करदा, मंजे तेरे ते बह के, हो पुत्र तेरे गल सांझी नहीं कर दे, मंजे तेरे ते बह के, साबी तू उत्तमी है धरती ए, शीस नवा के चलियो लोको, सबना दा टुटदा है इत्थे हंकार, मैनू शमशाना तो ना रोको, ओए ना रोको। शिवां च जाके मैं दारू पीनी जां गीत लिखना मेरा शौक ही है, इस करके लोग कहिंदे पागल है, मैं तो महीना महीना शिवां च ऊं भी पै जांगा, दिन नूं भी रात नूं भी, डर कहदा हैगा, जिहड़े जिउंदे नहीं कुछ कर सके, मर के कर देणगे, डक्का नहीं कर सकते की कर देणगे। पिंड विच लगी ही अग वेख के ऐवें ना खुश होया कर, ए लाटी करी तेरे भी पहुंच जानी,
ਐਵੇਂ ਨਾ ਤਿਲ ਤਿਲ ਕਰਕੇ ਮੋਇਆ ਕਰ ਹੋ ਪੱਗ ਮਰਦ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਜਾਂ ਕੱਫਣ ਬਣਦੀ ਬੰਦਾ ਖਾੜੀ ਵਿੱਚ ਸਾਥੀ ਦੇ ਕਰੇ ਵੇ ਜਿੱਤੀ ਕਿਸੇ ਗਊ ਗਰੀਬ ਧੀ ਭੈਣ ਦੇ ਸੱਚੇ ਤਨ ਦੀ ਹੋ ਪੱਗ ਮਰਦ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੱਫਣ ਬਣਦੀ ਹੋ ਪੈਸੇ ਨਾ ਬਖਤੀ ਹੁਣ ਮੁੱਲ ਮਿਲਦੇ ਫੇਰੀ ਫੇਲੀ ਕਿਉਂ ਹੁਣ ਨੀ ਡਾਕਟਰ ਨੀ ਜੋ ਕਰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਨ ਮਰੀਜ਼ ਦਿਲ ਦੇ ਰੱਬ ਦੂਜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਮੰਨਾ ਪਰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਉਹਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਟੁੱਕਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਬਖਤੀ ਬੋਲਦਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨੀ ਮਾਰਾ ਤੇਰੇ ਤੇਰੀ ਤਾਕਤੀ ਅੱਗੇ ਚੁੱਕਦਾ ਨੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਬਖਤੀ ਬੋਲਦਾ ਪਰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਰ ਉਹਦੇ ਨਹੀਂ ਟੁੱਕਦਾ ਹੋ ਰੱਬਾ ਕੈਸੀ ਮਿੱਟੀ ਨਾ ਘੜੇ ਮਨੁੱਖ ਤੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨਾ ਸੰਗ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਚੇਰੇ ਭਾਗ ਤਾਂ ਲਿਖੇ ਤੂੰ ਮਛਲੀ ਰੇਖਾ ਨਾ ਕਿਉਂ ਨੀ ਖੋਲਦੀ ਤਕਦੀਰੇ ਨੀ ਬੂਹੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵਕਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਮੌਤੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਵਕਤ ਨਾਲ ਹੀ ਸਿੱਧੂ ਖੁੱਲਦੇ ਨੇ ਸ਼ੇਰੇ ਭਾਗ ਤਾਂ ਲਿਖੇ ਤੂੰ ਮਛਲੀ ਰੇਖਾ ਨਾ ਕਿਉਂ ਨੀ ਖੋਲਦੀ ਨੀ ਤਕਦੀਰੇ ਬੂਹੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਚੰਗੇ ਦਾ ਤਾਂ ਸਾਥ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਹਰ ਕੋਈ ਦਿੰਦਾ ਹੋ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹਾਲਾਤ ਵੀ ਤੰਗ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅੱਤ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਹੋਵੇ ਜੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੱਜਣਾ ਇੱਕ ਪਿੱਟ ਜੰਮੇ ਵੀ ਬੂਹੇ ਬੰਦ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਮੰਗਣਾ ਤੇ ਰੋਣਾ ਕਦੇ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਅੱਤ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਦੂਜਾ ਵੇਖ ਅਣਖਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਕਦੇ ਫੁਰਮਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣਾ ਤੇ ਰੋਣਾ ਕਦੇ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੀ ਹੋ ਮੰਗਣਾ ਤੇ ਰੋਣਾ ਕਦੇ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੀ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ 5 ਮਿੰਟ ਰੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਗਾਓ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ 2 ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਲਊਂਗਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰਾਜਸਥਾਨੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਲਾਉਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਧਰਮਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਲਾ ਦਿਆਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਉਹ 2 ਨਾ ਲੰਘ ਜਾਣ ਹਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਉਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰਤ ਸਕਦੇ ਪਾਣੀ ਲੰਘ ਗਏ ਨੀ ਜਿਹੜੇ ਪੁਲਾਂ ਥਾਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁੱਕ ਜੂ ਏ ਪੁਰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਪੂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੈ ਮੌਜ ਮਾਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁੱਕ ਜੂ ਏ ਪੁਰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਪੂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੈ ਮੌਜ ਮਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵੇਖ ਕੇ ਰਾਂ ਪੁੱਤਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਣ ਨਾ ਸਕੇ ਹਾਣੀ ਸਭੀ ਗਰੀ ਜਾਂਦੇ ਸੌਦੇ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੱਧਾ ਸਭੀ ਗਰੀ ਜਾਂਦੇ ਸੌਦੇ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘਾ ਉਹ ਸਿਉਂ ਆਖਿਆ ਪੀਂਦਾ ਕੌਣ ਪਾਣੀ ਸਾਵੀ ਗਾਰੀ ਜਾਂਦੇ ਸੌਦੇ ਗੁਰਨਾਮ ਤੱਖਰ ਬੁੱਢੇ ਕੋਟਿਆ ਓਏ ਸਿਉਂ ਆਖਿਆ ਪੀਂਦਾਈ ਕੌਣ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਚਮਕੌਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕਲਮ 'ਤੇ ਬਾਖੂਬੀ ਲਿਖਦੀ ਹੈ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਂ ਗੀਤ ਸੁਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਰਦ ਪੇਸ਼ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਔਰ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਅਜਿਹਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ
असी उन्हां दे माता पिता नाल वंडा नहीं सकते, उन्हां दा दुख बहुत वड्डा है, वो शायद असी महसूस भी नहीं कर सकते, पर तुसी कलम दे विच काफ़ी चंगा लिखिया उन्हां लोकां दे लई कि शायद जिहड़ी उह चीज़ां दुनिया बाद च करदी है वह पहला कदरां कीमतां जिहड़ियां उह नहीं दिखांदी। अगर मैं तुहाडी जिंदगी की गल करां, तुहाडे ज़हन दे विच किहड़े लोग ऐसे रहे जिहड़े कि दिल दे विच बस गए, जिहड़े तुहाडे बहुत करीबी या ऐसे गायक जिन्हां तों तुसी बहुत प्रभावित होए? मेजर अस्तर नहीं ज़्यादा सुनता रहा, धर्मप्रीत नहीं सुनता, मैं धर्मप्रीत का पता की है रिकॉर्ड वाला वड्डा मेरा 99 रजिस्टर है, मैनू एक ना मैं कला मेरे नाल कोई नहीं है, मतलब आखे लगता मैं कला किधर किधर जावा हूँ, मैं 6 दिन लग गए इंटरव्यू तैयार कर दिन, 3 रात 3 दिन मैं रात में भी नहीं सुनता, 12 बजे उठ के मैं तैयार किया सारा, इन्नी मेहनत की घर भी काम धंधे करता मैं जी, वो मनते नहीं किसी की गल ही नहीं मनते, एडे मेटल परिवार ना वाह पाया मेरा, बस एक चोपी धारी भी है तु तुरै ही आ, बस बंदे शायद तो उन्होंने चकते भी पढ़े लिखे भी अनपढ़ उत्ता यार की इन्होंने मत्था मारना, जो गल ही नहीं मननी नहीं किसी की, फिर मैं तो पहला जेल देखी है भी ये तेरा सारी लाइन ही भंग कर देंगे जी इन्होंने उलझ गया, इस करके मैं ख्याल ही छड़ता, मैं इन्होंने बुलाना ही नहीं, ना बोलना तो ना बुलाना, बस तुरै आ। चल रास्ता नहीं तुम सुना देना दो शब्द, मैं ओही राजस्थानी हाँ, मैं ओही राजस्थानी हाँ, जिदी सी तू मशकान कुड़े असी कुलियां नाले नवालांगे, ना कर मैलां दा मान कुड़े असी दिल दे बड़े अमीर कुड़े, कर दे चाहे माड़े नी असी कुलियां नाले नवालांगे, ना कर मैलां दा मान कुड़े असी कुलियां नाले नवालांगे, ना कर मैलां दा मान कुड़े, मैं ओही राजस्थानी हाँ, मैं ओही राजस्थानी हाँ। चलो बस जी, बहुत वधिया लगे जी तुहाडे नाल गलबात करके, और बहुत वधिया पेशकारी तुहाडे गीत जिहड़े हाँ ये तुसी एक सुनाओ साडे दर्शकां नूं। ते इस तो इलावा मैं गल करांगा कि कदी ऐ महसूस नहीं कीता भी जो एक कामयाबी मिलनी चाहीदी सी तुहाडे गीतां नूं, एक जगह मिलनी चाहीदी सी, वो तुहानूं इंडस्ट्री जां समाज ने जां परिवारां ने मौका नहीं प्रदान किया कि तुसी वो हासिल कर पाओ मुकाम? गल ऐ ना, फिर मेरे नाल कोई साथ तां दिंदा नहीं गा, पैसा भी है नहीं गा, बट टाइम जट पाई जाना, लिखदा बहुत कुछ है, मैं लिखता मेरे 99 रजिस्टर होकर किए पे, एक कोई चोर को चक के ले गया, बड़ा कुछ करते लोग यार, लोग कहें इन चढ़ने सरेआम ही कही जाते हैं, तू तेन चढ़न नहीं देंगे, असं रिश्तेदार भी कहें, पर हूँ जो पैसा आता किसी पास 50,000 ज्यादा 5,000 भी आ जाए तो पता तो लग ही जाता इन्हों, पैसे कौन भी पेंदे मेरे, वो मैं तुम नेड़े तो लगो मेरे, मैं नेड़े तो लगो मेरे पैसों के, मेरी जेब तो जो 500 रुपये भी होंगे तो बंदा नहीं नेड़े लगता, हूँ तो 50,000 है मेरी जेब, हूँ तुम किमें नेड़े लग जाओगे, तो ना मैं पुलिस तो चिपके गल करना, मैं तो सीधा SSP के बिच बजना, तुझे तो मैं चीज़ ही कुछ नहीं, 5 रुपये के कागज़ ना सारे अंदर भेज दूँ मैं माहर सो। सो जाती बारी साढ़े दर्शकों को सुना चाहोगे? एक धार्मिक लाइन है 8-10 बस यही बोल के आप बंद कर देंगे ना जी, फिर टाइम लंबी वाली हो जूगी, होर तो कोई गल नहीं, मेरे वाले तो भाव सारी दिहाड़ी बुलाई चलो। छे जती भी आए संसार उत्ते, बाजी इस्त्री भक्त गुजारे गए लोको, नौ नाथी भी गए त्याग दुनिया, अटिक सके ना मिनट दो चारी लोको, कहे माता पागो लै लो सिरां ते चुनियां, छड़ आयो कला अवतार लोको, छड़ आयो कला अवतार लोको, हाड़ा वासताई रब दा, हाड़ा वासताई रब दा, क्यों कुखां विच तियां नूं रहे उमार लोको,
हाए लोको मेघनाथ दी करे विरलापुती मी युद्ध भूमि के जाए बेमजारी लोको बेमजारी लोको मेघनाथ दी करे विरलापुती मी युद्ध भूमि के जाए वेवर युद्ध भूमि के जाए वे मजारी लोको ओ ता पग खातर सरवंश वार गया किथे गई वे थोड़ी दस्तारी लोको क्यों सच नू लाइया बेड़ियां ते झूठ नू करो प्यारी लोको क्यों सच नू लाइया बेड़ियां ते झूठ नू करो प्यारी लोको गल कल बंदी सिंघा दी नहीं सारे ही मजलूमां नू कड्डो वारी लोको गल कल बंदी सिंघा दी नहीं सारे ही मजलूमां नू कड्डो वारी लोको जे मनो ता तुसी गुरु साहिब नू ते निकलो घरां तों वारी लोको लखां ही हराउण वाले आए मैनू ते चिमी कौर सिद्धू ना मने किसे तों हारी लोको लखां ही हराउण वाले आए मैनू ते सिमे वाला ना मने किसे तों हारी लोको से यती भी आए संसारी उते गएबाज इस्त्री उम्र गुजारी लोको ते नौनाथ भी गए त्याग दुनिया अटिक सके ना मिंट दो चारी लोको। मेहरबानी जी साढ़े नाल गल करन लई और एक कला दा एक जेड़ा अनोखा नमूना जेड़ा पेश कीता है बहुत चंगा लग्या तुहाडे नाल गल जी। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਅਗਰ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੀਤ ਚਾਹੀਦੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਹਾਂਜੀ ਐਂ ਆ ਵੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਰੀਆ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਦਲ ਜੇ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਕੱਲੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਟੈਲੈਂਟ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਨਾ ਮਿਲਦੇ ਹੋਣ ਜੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਚਾਰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇ ਗਰੀਬ ਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਯਾਰ ਐਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪੈਸੇ ਦੀ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਬਦਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ ਹੋਵੇ ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਜੇ ਕੋਈ ਚਾਰ ਪੈਸੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੂਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਆ ਗਈ ਜੀ। ਸੰਪਰਕ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਜੀ 88376 81425 88376 81425 ਸੇਮਾ ਕਲਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਬਠਿੰਡਾ ਤਹਿਸੀਲ ਨਥਾਣਾ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਹਮਦਰਦ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਲਈ। ਹਰ NRI ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਹਰ ਧਰਮ ਕਰਮ NRI ਬਾਹਰ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਪੰਜਾਬ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਜੇ ਕੋਈ ਉੱਚਾ ਨੀਵਾਂ ਬੋਲਿਆ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਅਣਜਾਣ ਵਿੱਚ ਸਮਝ ਕੇ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਸੋ ਇਹ ਸੀਗੇ ਜੀ ਚਮਕੌਰ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਲਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਪਹਿਲੂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੀਤ ਲਿਖੇ ਨੇ ਔਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਰੀਬ 60 ਗੀਤ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਲਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਚੰਗੀ ਕਲਾਕਾਰੀ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਸਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੈਟਫਾਰਮਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟਾਂ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਤੋਂ ਰੂਬਰੂ ਹੋਵਾਂਗੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕਲਾਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਹਮਦਰਦ TV। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।